बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पोस्ट मानसून बारिशों का ज़बरदस्त सिलसिला कश्मीर और शुमाल मशरक़ी पंजाब में दाखिल हो चुका है। गुज़िश्ता रात से कश्मीर और शुमाल मशरक़ी पंजाब के मुख्तलिफ़ इलाकों में वक्फे वक्फे से गरज चमक और बारिशों का सिलसिला जारी है। अब तक कुछ इलाकों में हल्की जबकि बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश और यालाबारी रिकॉर्ड की गई। आज रात से ये सिलसिला अक्सर बलाई और मशरक़ी इलाकों तक फैल जाएगा इंशाअल्लाह। तफसीलात के मुताबिक हवा का ताकतवर कम दबाव इस वक्त इंडिया में मौजूद है, जिसके ज़ेर असर नमी से भरपूर हवाएं बलाई इलाकों में दाखिल हो रही हैं। आज रात और कल गुजरांवाला, गुजरात, सियालकोट, लाहौर, नारोवाल, जेहलम, मरी, मंडी बहाउद्दीन, शकरगढ़, बिम्बर, कोटली, मीरपुर, बाग, रावलाकोट, मुजफ्फराबाद, इस्लामाबाद और खिता पोटोहार में अक्सर मकामात पर आंधी और गरज चमक के साथ अच्छी बारिश और यालाबारी का इम्कान है, जबकि बाज़ इलाकों में मूसलाधार बारिश के भी इम्कानात हैं। खैबर पख्तूनख्वा की बात करें तो आइंदा 24 से 36 घंटों के दौरान पिशावर, कोहाट, बन्नू, दीर, शांगला, बोनीर, एबटाबाद, हरीपुर, गिलियात और पंजाब के वस्ती और मशरकी इलाके जिनमें साहेवाल, ओकाड़ा, फैसलाबाद, कसूर, सरगोदा, मियांवाली, खुशाब और मुल्हका इलाके शामिल हैं। इन इलाकों में भी तेज़ आंधी और गरज चमक के साथ बारिश और बाज़ इलाकों में यालाबारी का इम्कान है, जबकि इस दौरान खैबर पख्तूनख्वा के बुलंद पहाड़ी इलाकों में बर्फबारी भी हो सकती है। कल ठंडी हवाओं के बायस मुल्क के अक्सर इलाकों में दर्जा हरारत में वाज़िया कमी मुतवक्के है। बलूचिस्तान और सिंध के अक्सर इलाकों में मौसम खुश्क रहेगा, ताहम ठंडी हवाओं के बायस दर्जा हरारत में मुसलसल कमी आने का इम्कान है। मगरबी हवाओं का एक इंतहाई ताकतवर सिलसिला 23 अक्टूबर को मुल्क के भलाई और वस्ती इलाकों में असरअंदाज होने जा रहा है, जिसके बारे में आपको अगली आने वाली वीडियोज़ में अपडेट किया जाएगा। मौसम की लम्हा ब लम्हा सूरत हाल से बाखबर रहने के लिए इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब और साथ में बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लें। अल्लाह हाफिज़।